Hello, first standard. Welcome to the English lecture. Today's we learn chapter number 10. The name is circle, right? It's chapter on circle shape. Which shape? Circle. You know circle shape very well, right? This round shapes call in maths circle, right? Now I read and explain you this chapter, okay? One day, Mohini was sitting with her grandmother. Who's sitting with her grandmother? Mohini, right? Mohini was sitting with her grandmother. Grandmother drew a circle. Grandmother what drew? Yes, he drew a circle. Can you draw a circle, Mohini? Grandmother asked to Mohini, can you draw a circle? Mohini says, yes, I can. She says, yes, I can, right? Soon Mohini drew a circle. Soon Mohini also drew circle. Now I will draw a ball. Who says this line? A grandmother, right? Grandmother says that now I will draw a ball. What she drawing? She draw ball. Grandmother drew three lines on the circle. What he did? He did first circle and then he did three lines. Right? Mohini drew three lines on her circle. Mohini also done with her grandmother as Mohini done, right? It really looked like a ball. Look at this picture, right? Here she drew a three lines look like a ball. Now let's draw a balloon. Grandma says, now let's draw a balloon. You like most balloons, right? So it's very simple to draw a balloon. Grandmother added a zigzag line to the circle. She drew zigzag line. Zigzag line aapko pata hai na? What is zigzag line? Yes, in the circle. Oh, it really looks like a balloon. Mohini says, oh, it's a really look like a balloon. Mohini clapped with joy. Mohini also done clap. He was very happy with his drawing. Mohini drew many circles. Big and small circles, red, blue, green and yellow circles, right? She also added zigzag lines to this. She also added zigzag line. It calls zigzag line, right? And now there were many balloons. Now she drew many balloons, right? Can you draw something else with a circle? Ask grandmother. What is ask grandmother? Grandmother said that can you draw something else with a circle? Mohini says yes. She drew a wheel, a moon, a sun, a rabbit and her own face. Okay, now I translate in Hindi this chapter, okay? One day, Mohini was sitting with her mother. Ek din ki baat hai, Mohini hai wo, uske grandma ke saath baithi hui thi. Grandmother drew a circle. Grandma ne kya kiya? Usne ek circle banaya, right? Round shape draw kiya. Can you draw a circle, Mohini? वो मोहिनी को पूछ रहे कि क्या तुम सर्कल ड्रॉ कर सकती हो?
यस आई कैन कर सकती हूँ, इसका इंग्लिश में क्या होता है? यस आई कैन, कैन का मतलब है मैं कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, राइट? आई कैन, यू कैन ऐसा आता है, तो ये कैन का मतलब होता है यस आई कैन, मतलब मैं कर सकती हूँ। सून मोहिनी ड्रू अ सर्कल, मतलब क्विकली, सून मतलब उसी टाइम मोहिनी ने एक सर्कल ड्रॉ किया। नाउ आई विल ड्रॉ अ बॉल, अब ग्रैंड मदर कह रही है कि अब मैं एक बॉल ड्रॉ कर रही हूँ। ग्रैंड मदर ड्रू थ्री लाइन्स ऑन द सर्कल, उसने क्या किया, एक सर्कल जो ड्रॉ किया था उसमें थ्री लाइन्स ड्रॉ कर दिए, तो वो कैसा दिखने लगा, लाइक अ बॉल, राइट? मोहिनी ड्रू थ्री लाइन्स ऑन हर सर्कल, जैसे ग्रैंडमा ने किया वैसे ही मोहिनी ने किया, मोहिनी ने भी अपने सर्कल में क्या किया, थ्री लाइन्स ड्रॉ कर दी, तो वो भी कैसा दिखने लगा, लुक्ड लाइक अ बॉल, वो भी बॉल की तरह ही दिखने लगा। नाउ लेट्स ड्रॉ अ बलून, अब ग्रैंडमा उसे ड्राइंग में और ज्यादा इंटरेस्ट दिलाने के लिए वो कह रही है चलो अब हम बलून्स ड्रॉ करते हैं। ग्रैंड मदर एडेड अ zigzag लाइन टू द सर्कल, उसने क्या किया, ऐसा सर्कल बनाया, फिर ऐसे zigzag लाइन है वो ड्रॉ की, तो वो क्या बन गया, बलून। ओ इट रियली लुक्स लाइक अ बलून, मोहिनी सेज कि यस ये तो बिल्कुल बलून जैसा ही दिख रहा है, लुक्स लाइक अ बलून मतलब बलून जैसा ही दिख रहा है। मोहिनी क्लैप्ड विथ जॉय, वो खुशी के मारे तालियां बजाने लगी, क्लैप्ड मतलब तालियां बजाना। मोहिनी ड्रू अ मेनी सर्कल्स, मोहिनी ने अब उसको सर्कल बनाने में इंटरेस्ट आया, राइट? तो अब वो बहुत सारे सर्कल्स बनाने लगी, बिग एंड स्मॉल सर्कल्स, कैसे से कैसे सर्कल्स बनाए, तो पहले बिग वाले बनाए, स्मॉल सर्कल्स बनाए, फिर उसमें उसने कलर फिल किया, रेड रेड ब्लू ग्रीन एंड येलो सर्कल्स, अब वो कलर लेके बैठ गई और उसमें सर्कल बना के वो रेड ब्लू ग्रीन एंड येलो कलर के सर्कल्स बनाने लगी। सी ऑल्सो एडेड zigzag लाइन टू दिस, वो क्या करने लगी, उसमें zigzag लाइन है वो भी एड करने लगी। एंड नाउ देयर वेर मैनी बलून्स, और अब क्या हुआ, वो सब बहुत सारे बलून्स बन गए। कैन यू ड्रॉ समथिंग एल्स विथ अ सर्कल, एल्स का मतलब है दूसरा कोई, राइट? ग्रैंडमा पूछ रही है कि क्या तुम कुछ और बना सकती हो सर्कल में, सर्कल शेप विथ अ सर्कल में, राइट? मतलब सर्कल शेप में ही कुछ और आप ड्रॉ कर सकती हो, एल्स मतलब कुछ और, राइट? यस मोहिनी सेड, अब मोहिनी को और इंटरेस्ट आने लगा ड्राइंग में, और उसने कहा यस मैं कर सकती हूँ। सी ड्रू अ व्हील, उसने क्या किया, एक व्हील ड्रॉ किया, अ मून, एक मून ड्रॉ किया, अ सन, सन तो आप सबको ड्रॉ करना आता है, राइट? ऐसे सन बनाते हैं, फिर एक स्टैंडिंग लाइन बड़ी, एक स्टैंडिंग लाइन छोटी, बड़ी छोटी, ऐसे स्टैंडिंग लाइन बना के हम सन रे ड्रॉ करते हैं ना, वैसे ही मोहिनी ने भी ड्रॉ किया। फिर उसने रैबिट बनाया एंड हर ओन फेस, उसने अपना फेस भी बनाया। तो ये थी हमारी स्टोरी, कैसी लगी? तो अभी आपको भी ऐसे सर्कल्स बनाने का इंटरेस्ट, अगर आपको ड्राइंग में इंटरेस्ट नहीं है तो ऐसे आप बैठ के थोड़ा थोड़ा करके ऐसे ही इंटरेस्ट ला सकते हो, राइट? तो इससे क्या हुआ, ग्रैंडमा ने पहले, आप ग्रैंडमा के साथ वो ऐसे ही बैठी थी, तो फिर वो उसको ड्राइंग में इंटरेस्ट आया, तो वो बलून्स एंड मून एंड सन एंड एवरी एंड मैनी थिंग्स वो ड्रॉ करना सीख गई। ऐसे ही उसने सर्कल शेप में से बहुत सारा ड्राइंग बनाया। ओके न्यू वर्ड्स देखते हैं, बॉल ब्लू कलर, सर्कल लाइंस एंड मून।
Let's read. I can draw a circle. You can draw a circle. मैं आपको question कर रही हूँ, क्या आप circle draw कर सकते हो? Then the moon is round. Moon कैसा होता है? Round होता है, right? Here our question answers. This answer in workbook, write in workbook, okay? Let's draw. In the circle below, draw. What grandma drew? What Mohini drew? यहाँ पे क्या करना है आपको? Circle में कुछ draw करना है, right? जैसे कि यहाँ पे ऐसे three lines बना के grandma ने ball बनाया ना, तो यहाँ पे एक ball बनाना है और फिर मोहिनी ने ऐसा बॉल बनाया, राइट? तो ऐसे लाइन बना के आपको ऐसा कुछ भी इसमें ड्राइंग करना है. लुक एट दिस शेप्स, यहाँ पे शेप्स है. चलो हम शेप्स के नेम देखते हैं. ये शेप्स है हमें मैथ्स के लेक्चर में भी आ गए हैं, फिर से हम देखते हैं. विच शेप इज दिस? यस, दिस इज अ ट्राइंगल शेप एंड दिस इज अ स्क्वेयर शेप एंड दिस इज अ rectangle shape. Try making this shape into a car, a house, a door or anything else. मतलब ये शेप का यूज करके आपको कुछ ड्रॉ करने की कोशिश करनी है. कार बनानी है, हाउस बनाना है, डोर बनाना है और एनीथिंग एल्स, और कुछ भी बना सकते हो. ओके, draw along a dots. So what did you make? Can you make sound like a train? Yes. So what is sound like a train? So right, it's like a train sound. So everyone make a sound this type, right? And trace the dot. So yeah, this work you can do yourself. Here also many shapes are in there, right? Here rectangle and square and circles, right? Oval shape. Draw a face on the balloon. One has been done for you. Look at this picture. Here one picture done for you. Here what you want, right? As your wish, you draw any type of face, right? यहाँ पे आपको कोई भी फेस का ड्रॉइंग करना है, तो ऐसा नहीं है सेम टू सेम यही ड्रॉ करना. आपको जैसा भी आए वो आप ऐसा कर सकते हो. तो यहाँ पे मैं डू योर सेल्फ लिखूंगी. It also do yourself. Look at this page. Here alphabets, right? Small ABCD. So you can trace it. This type, okay? So you do yourself, okay? And here also fruits name. There is mango, nut, orange and peach. You can trace these spellings, okay? ओनली ट्रेसिंग ही है, राइट? तो ये तो आप अपने आप कर सकते हो. लुक एट द पिक्चर एंड फील द ब्लैंक्स. यहाँ पे आपको आंसर भी दिया गया है. तो ये डॉग का पिक्चर है, तो यहाँ पे लिखेंगे डी ओ जी. बुल का पिक्चर है, बी यू डबल एल. एलिफेंट, ई एल ई पी एच ए एन टी. आउ
Owl, OWL. Horse, HORSE. And then cat. Done our chapter 10. It's now completed. Okay. So I send you day by day one PDF, so you can write in this your workbook. Okay. Answer, write your workbook. Okay. Then we meet in next lecture. Take a grammar book with, okay?